जय श्री कृष्ण। अभी हाल ही में कुछ लोग मेरे संपर्क में आए हैं। वो पेशे से डॉक्टर हैं और एक दिन उनका फ़ोन आया, बोले आचार्य जी नमस्ते, हम बहुत परेशानी में हैं, प्लीज़ बचा लीजिए। तो मैंने कहा बताइए क्या बात है, कैसी परेशानी में है। तो उन्होंने कहा कि आचार्य जी कैसे बताऊं, बहुत दुख हो रहा है। मैंने कि बताइए बताइए। तो कह रहे हैं कि आचार्य जी रात्रि जब होती है लगभग 11 से 12 बजते हैं तो घर में एकदम सन्नाटा सा जब छाता है पूरी सोसाइटी में, तो लगता है कोई चल रहा है। किसी के चलने की आवाज़ आ रही है, किसी के घुंघरू बजने की आवाज़ आ रही है। फिर कभी कभी लगता है कोई बगल में सो गया, फिर कभी कभी लगता है कि एकदम सामने से कोई निकला है, फिर कभी कोई गला दबा देता है, ऐसा लगता है कोई गला दबा रहा है। इस प्रकार की समस्याएं हो रही हैं और हमेशा ऐसे लगता है कि घर में कोई चिल्ला रहा है। रात में 12-1 बजे के आसपास कोई चीखता है, बहुत तेजी तेजी से शोर करता है, बहुत तेजी तेजी से आवाज़ें करता है। और फिर कभी लगता है कोई आवाज़ करके एकदम आ गया, फिर कभी कोई लगता है कि एकदम घुंघरू बांध के कोई निकला है। इस प्रकार की समस्याएं हो रही हैं और कभी कभी कोई आके एकदम पास चिल्लाता है, नींद नहीं आती है, पूरी पूरी रात हम जग जग के काटते हैं। ये ऐसी समस्याएं हैं, बहुत जगह पता किया कुछ ठीक नहीं हो रहा है। मैं व्यस्त था, मैंने कहा चलिए मैं आपसे कुछ समय बाद बात करता हूँ। मैंने फिर उन्हें दोबारा फ्री होकर के कॉल किया। मैंने कहा बताइए। तो उन्होंने कहा कि मैंने उनको बोला कि मैंने कहा कि कुछ वर्ष पहले कुछ आपके जीवन में घटनाएं घटित हुई थी, कुछ ऐसी जैसी तैसी। तो कह रहे नहीं नहीं आचार्य जी कुछ नहीं हुआ था। मैंने कि नहीं सही बताइए, कुछ हुआ था? तो उनका नहीं नहीं आचार्य जी कुछ ऐसा तो कुछ खास नहीं हुआ था, बस ऐसे ही पता नहीं कैसे होने लग गया, पहले नहीं होता था पर एक कुछ सालों से ऐसा शुरू हो गया है कि रातों की नींद हराम हो गई। नींद की गोलियां खाते हैं फिर भी लगता है कोई चीख रहा है, घर में चिल्ला रहा है। मैंने कहा आप मुझसे छुपा रहे हैं, आप पेशे से डॉक्टर हैं, आपके डॉक्टरी में कोई न कोई आपने अपने जीवन में कोई गलत कदम उठाया है? फिर वो चुप रह गए और फिर उन्होंने बोला कि आचार्य जी कैसे बताऊं। फिर मैंने कहा नहीं बताइए कोई बात नहीं। उन्होंने बताया कि मैंने अपने डॉक्टरी के बीच के कालखंड में बहुत सारी चीज़ें ऐसी की, लोगों के साथ ऐसा खिलवाड़ किया, लोगों के जीवन के साथ लूटपाट की, उनके अंगों के साथ लूटपाट किया, उनके अंगों को, उनकी किडनियों के साथ कई खिलवाड़ किए मैंने। खिलवाड़ का मतलब आप सभी जानते होंगे क्या मैं कहना चाह रहा हूँ। जिन लोगों को ठीक भी होना था और अपने काम सिद्ध के लिए उन्होंने उनकी जान की भी हत्याएं की। ऐसा उन्होंने बहुत सारा, फिर मुझे पूरी स्टोरी से उन्होंने सुनाई। मैं सुनता गया, अब क्या करूँ, सामने वाले को ये भी कह दिया कि तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा, तो मजबूरी हो सुनता गया। तो मुझे तो पता चल ही गया था कि कितने पानी में है ये। फिर मैंने उनको कहा, जब उनकी बात पूरी हो गई तो मैंने उनसे कहा कि एक बात जीवन में ध्यान रखना, ये कोई तुम्हारे साथ नया चमत्कार नहीं हो रहा है। तुम किसी का घर उजाड़ के, तुम दलितों का, पीड़ितों का, गरीबों का, यदि इनका घर उजाड़ के, शोषित लोगों का घर उजाड़ के अपना घर बसाना चाहोगे तो ये ध्यान रख लेना तुम्हारा घर कभी बसेगा नहीं। उन घरों में से चीखें आएंगी, क्योंकि उन गरीबों की चीख जाएंगी कहाँ? जिनकी किडनियां बेच बेच के तुमने आज इतने बड़े बंगले बनाए हैं, उन ईंटों में से उनकी आवाज़ नहीं आएंगी तो क्या आएगा? जिनके रक्त से आज वो ईंटें खड़ी हुई हैं, आज वो इमारतें खड़ी हुई हैं, क्या वो चिल्लाएंगे नहीं? क्या उनकी हार्ट सुनाई नहीं देगी? फिर मैंने कहा कि आपके बेटे को भी कोई समस्या है तो कहा कि आचार्य जी वो तो दिमाग की स्थिति उसकी चली गई है। मैंने कहा चली जाएगी, तुमने लाखों लोगों का घर तबाह कर दिया, तुम्हें क्या लगता है कि तुम चैन से जी लोगे, चैन से सो लोगे? आज जितनी एक गाड़ी उनकी एक्सीडेंट्स में बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, दूसरी गाड़ी चला रहे हैं। मैंने कहा कि ये ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको भी जाने में, चेत जाओ। भगवान कैसे रास्ते पलट देता है पता नहीं चलता है। तुम्हारे एक एक कर्म का हिसाब है। अवश्य में भोक्तव्यम कृत कर्म शुभाशुभम, अवश्य ही भोगना पड़ेगा, चाहे शुभ करो चाहे अशुभ करो, भोगना अवश्य ही पड़ेगा। तुम्हारे जीवन के जो भी कर्म हैं, ये ध्यान रख लेना कहीं इधर उधर नहीं जाने वाले हैं। कर्म आपके पीछे पीछे आपकी परछाई की तरह डोलते हैं। और मैंने उनसे कहा कि जिन लोगों को तुमने लूट पाट के आज ये बिल्डिंगें बनाई हैं, उनकी आहट कहाँ जाएंगी? वो तुम्हें नोच नोच के खाएंगे अपने जीवन में। दुनिया में एक बात ध्यान रखना, इस बात को मैं आपको क्यों बताना चाह रहा हूं। आज प्रत्येक नेता माने औसत नेता, हर किसी को नहीं जोड़ा जा सकता है। औसत नेता, औसत अभिनेता, औसत जो आसपास के पॉलिटिशियंस लोग हैं, वो इन चीज़ों में पूरी तरीके से शोषित हैं। यदि मेरी वीडियो उन तक जा रही तो चेत जाओ, निजी जीवन में ऐसी पटक्का खा के गिरोगे
कि कोई उठाने वाला नहीं मिलेगा जिंदगी में। ऐसी आहटें सुनाई देंगी। तुमने जिन लोगों का घर बर्बाद कर दिया, जिन लोगों को तबाह कर दिया, जिनको लूट लूट के बिल्डिंगें बना ली हैं, जिनको लूट लूट के गाड़ियां बना के बच्चों को पढ़ा लिखा रहे हो, क्या लगता है तुम्हें वो बच्चे सुख देंगे? मैंने अपने व्यक्तिगत जीवन में देखा है, बच्चे अपने माँ बाप को ही, अच्छे माँ बाप को लात मार के घरों से बाहर निकाल देते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चों के लिए तुमने जीवन भर कमाया, 50 प्रकार के अन्याय धर्म करके कमाए और उन्हें भेजते रहे, लो बेटा पढ़ लो, लेकिन संस्कार नामक चीज उनके जीवन में नहीं दी। और तुमने भी उन्हें बड़े स्कूलों के, बड़े विद्यालयों में पढ़ाने के चक्कर में समाज में अनेक प्रकार की लूट मार किनसे की? गरीबों से, शोषितों से, पीड़ितों से। अब उनकी चीख कहां जाएंगी? उनकी आहटें कहां जाएंगी? उनकी आहटें बर्दाश्त नहीं होने वाली हैं। वो तुम्हें तड़पाएंगी, तुम्हें सताएंगी। आपने अपने जीवन में न्यायपूर्वक जो भी कमाया है, यज्ञ करते हुए, श्रेष्ठता करते हुए जो भी कमाया, आपके लिए सुखदायी होगा। यदि आपने अपने जीवन में नरकीय कमाई की है, चाहे उससे कितनी बड़ी बिल्डिंग बना लेना, चाहे बच्चों को डॉक्टर, इंजीनियर, कुछ भी बना लेना, वही बच्चे तुम्हें लात मार के, धक्के मार के घरों से बाहर निकाल देंगे। मैं हर बच्चों की बात नहीं करता हूं, उन बच्चों की बात करता हूं जिनके माँ बाप ने लूट पाट करके समाज में इस स्तर पे पहुंचे हैं और वो आज भी अपना घर इसी लूट पाट के दम पे चला रहे हैं। मेरा उद्देश्य आप लोगों की आलोचना नहीं है, लेकिन जो ऐसे पथ भ्रष्ट लोग हैं उनके लिए एक संदेश है। फिर मैंने उन्हें कुछ चीज़ें बताई जिससे आज उन्हें राहत है, आज वो बहुत ठीक ठाक कंडीशन में है, वो मैं आपको बता दूंगा। लेकिन हमेशा ये ध्यान रखो, आपका कर्म कैसा होना चाहिए? आपका कर्म यज्ञ से भरपूर होना चाहिए। यज्ञ अर्थात श्रेष्ठता से भरपूर होना चाहिए। आपके जीवन के प्रत्येक रग रग में श्रेष्ठता का वास होना चाहिए। आपके जीवन में यदि श्रेष्ठता समा गई तो आपका जीवन फलता फूलता ऊंचाइयों पे चला जाएगा। और यदि आपने लूट मार के करके कुछ बना भी लिया तो ये ध्यान रखो, जीवन भर टहकते हुए बीतेगा, कोई आंसू पोंछने वाला नहीं मिलेगा। मैंने ऐसे अनेक लोगों को देखा जिन लोगों ने दूसरों की बेटियों का अहित चाहा, जिन लोगों ने दूसरी बेटियों का अहित किया, और मैंने उनको देखा कि उनके 2-2, 3-3 दामाद खत्म हो गए। तुम दूसरों के घर में गड्ढा खोदने के लिए जाओगे, उससे पहले तुम्हारे लिए खाई तैयार करके रखता है भगवान। जो मनुष्य संसार में चेतनापूर्वक, शांतिपूर्वक, न्याय और धर्म पूर्वक जीवन जीता है समाज में, वही आज सुखी पूर्वक जीवन जी रहा है। नहीं, धन तो समाज में लाखों लोगों ने इकट्ठा कर लिया है। कभी इस भ्रम में मत जीना कि धन से सुख, शांति, समृद्धि आने वाली है। पैसे वालों को मैंने देखा है नींद की गोलियां खा के सोते हैं। यदि धन से सुख आ जाता, यदि धन से सुख समृद्धि मिलती, यदि धन से ये सारी चीजें मिलती, आत्मिक शांति यदि धन से मिलती, मनोबल यदि धन से मिलता, तो आज तो ये बड़े शांत होते। नींद की गोलियां खा के सोते हैं। ऐसी भी स्थितियां मैंने देखी है। और मजदूर दिन के 200-300 रुपए कमाता है, ईमानदारी से कमाता है, मेहनत से कमाता है, पूरी रात सुकून से सोता है। मैं नहीं कहता हूं कि आप मजदूर बन जाइए सारे काम छोड़ के, लेकिन आप जिस भी क्षेत्र में हैं, उस क्षेत्र में जिस दिन आपके जीवन में ईमानदारी आ जाएगी, आप न्याय और धर्म पूर्वक काम करने लगेंगे, पीढ़ी दर पीढ़ी आपकी सुधर जाएगी। और अन्याय पूर्वक कमा करके कितना भी इकट्ठा कर लेना, जाओगे खाई में ही। तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खाई तैयार है। जो अन्याय अधर्म पूर्वक धन इकट्ठा करते हैं उनके लिए बहुत बड़ी खाई तैयार है। ऐसे एक नहीं, 2-2, 3-3 लोगों के केसेस मेरे पास आए हैं कि आचार्य जी रातों में घरों में से आवाज आती है, दीवारें चीखती हैं, दीवारें चिल्लाती हैं। मैंने बताया कि और चीखेंगी और चिल्लाएंगी। यदि ये ध्यान रखो, यदि चेते नहीं तो। फिर मैंने उनको बताया, मैंने कहा कि जितना भी तुमने कमाया धमाया है अन्याय धर्म पूर्वक, पहले तो खाने पीने लायक कमाई रख के उसको दान करो, कहीं किसी अच्छे अनाथालय में, वृद्धाश्रम में, कोई अच्छी जगह है जहां लगे आपके धन का सदुपयोग हो रहा, वहां दान करो। उसके बाद अपने खाने पीने के जो पैसे हैं उसको निकाल करके प्रयास करो कि घर में पूजा पाठ का माहौल बने। फिर मैंने उन्हें कुछ मंत्र भी बताए, इन मंत्रों का जाप करो। और मैंने ये पहले उन्हें चेता दिया कि ये संकल्प लो कि जीवन में आज के बाद केवल आपके अंदर धर्म और अध्यात्म और सेवा की भावना होगी। आपका पूरा जीवन आगे सेवा में जाएगा, तब मैं आपकी सहायता करूंगा, अन्यथा मैं आपकी सहायता नहीं करूंगा। तुमने जाने कितने का घर उजाड़ दिया, कितने माँओं से उनका बेटा छीन लिया, कितने बेटों से उनकी माँ छीन ली, कितने बेटे से उनका बाप छीन लिया। और तुम्हें क्या लगता है तुम्हारा बेटा पढ़ लिख के IAS इंजीनियर बन जाएगा? नहीं,
जो आज तुम्हारे साथ हुआ वो दुनिया के हर व्यक्ति के साथ होगा यदि चेतेंगे नहीं तो। इसलिए समय है और आवश्यकता भी है चेतने की। यदि आप अपने जीवन में चेत जाते हैं तो ये ध्यान रखना, बहुत ऊंचाइयों को छुएंगे, और यदि चेतते नहीं हैं तो अन्याय धर्मपूर्वक कितना भी कमा कर कितनी बिल्डिंगें बना लेना, उन्हीं की तरह रोते रह जाओगे। फिर मैंने बहुत सारे उन्हें मंत्र जाप बताया, अनुष्ठान बताया, आज वो अपना जीवन आगे सेवा में लगा रहे हैं, सेवा में अपनी डॉक्टरी के माध्यम से भी ये सेवा की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और परोपकार के कामों में लगे हुए हैं। अब जाके कहते हैं कि थोड़ा थोड़ा नींद आती है। मैंने कहा सालों साल करो तब जाके थोड़ा बहुत नींद आना शुरू होगी। तुमने जो किया वो तो तुम्हें भोगना ही है, पर चलो नींद तो आ जाए तुम्हें। कुछ उपाय तो मैंने उन्हें बता दिए, मंत्र जाप आदि करो, ऐसे अनुष्ठान करो, आगे रोज परोपकार पुण्यों के कामों में जाओ, ऐसे करो। मैंने सारा उन्हें पूरा प्रोटोकॉल बताया, तो आज कुछ हद तक लाइन पे गाड़ी आ गई है। और ऐसे एक नहीं 3-4 लोग मेरे संपर्क में आए हैं जो इस चीज़ से पीड़ित हैं, जिनके घरों में आवाज़ आती है, जिन्हें लोग परेशान करते हैं, जिन्हें लोग सताते हैं। इसलिए नहीं सताते हैं कि आप पुण्य आत्मा हो इसलिए आपके पास लोग चिपके आ रहे हैं। आपने कितने अन्याय धर्म किए व्यक्तिगत जीवन में। मैं बार बार कह रहा हूं कि यदि आपने सार्थकता पूर्वक धन इकट्ठा किया है तो कहूँ ना कि धन का प्रयोग क्या होता है, धन का सदुपयोग क्या है, उसको ठीक जगह ठीक तरीके से कमा के ठीक जगह लगा देना धन का सदुपयोग होता है। धन का सदुपयोग क्या है? गाड़ी का सदुपयोग क्या है? उसे अच्छे से चला करके अच्छे से खड़ा कर देना, उसमें उसकी सर्विसिंग टाइम पे कराना, उसे अच्छे से उसमें पेट्रोल आदि डाल के रखना। ये गाड़ी की मेंटेनेंस और गाड़ी की कहूँ एक ये आवश्यकता है। आपके धन की उपयोगिता क्या है? आपके धन की उपयोगिता उसे न्याय और धर्म पूर्वक कमा करके और धर्म करते हुए और जीवन को चलाते हुए खर्च कर दो, यही धर्म की सार्थकता है। आप न्यायपूर्वक कमाते हुए और न्यायपूर्वक ही खर्च कर दें, यही धन की उपयोगिता है। और यही धन की कहूँ कि सच्चे अर्थों में धन का प्रयोग यही है। और ऐसे तो देखो दुनिया में लोग लाखों कमा रहे हैं, करोड़ों कमा रहे हैं, और बताओ IAS, PCS, इंजीनियर, डॉक्टर फांसियां लगा के मर रहे हैं, रेलों के नीचे कट के मर रहे हैं। क्यों मर रहे हैं? यदि पैसे में सुख होता तो आज बड़े सुखी होते वो, पर फिर भी नहीं है, क्योंकि सुख पैसे में नहीं है। सुख धर्म से कमाए हुए धन को धर्म में लगा करके जीने में सुख है। धर्म से कमा लिया पर लगा धर्म में रहे हो तो भी सुख नहीं होगा। धर्म से कमा करके धर्म से ही जीवन जीने में जो आनंद है वो संसार की किसी वस्तु में आनंद नहीं है। और यदि ऐसा नहीं होता तो आज इतने पढ़े लिखे IAS, PCS फांसी नहीं लगा रहे होते। आपके भी जीवन में कोई समस्या है तो संकल्प लीजिए कि आज के बाद ऐसे कार्यों की तरफ आप नहीं बढ़ेंगे और अपने जीवन को सुंदर और पवित्र बनाएंगे, दान पुण्य अच्छे कार्यों में अपने जीवन को लगाएंगे, प्रभु प्रेम में, प्रभु भक्ति में, ध्यान साधना योग में अपने जीवन को लगाएंगे। यदि ऐसा संकल्प लेते हैं तो मैं आपकी अवश्य सहायता करूंगा। और यदि आप क्रूरतापूर्वक, भ्रष्टतापूर्वक जीवन जीना चाहते हैं तो आपकी स्वतंत्रता है। भगवान के यहाँ रेले जाओगे नहीं, सरकार के यहाँ रेले जाओगे, कहीं ना कहीं रेले जरूर जाओगे। इसलिए समय है, ध्यान में, साधना में, योग में, भक्ति में अपने जीवन को लगाओ और साथ साथ धन भी कमाओ, धर्म भी करो, उन्नति भी करो। मैं नहीं कहता हूँ पूरा जीवन, लेकिन थोड़ा सा 5 मिनट का जीवन अपने प्रभु के लिए भी निकालो, जिसने आपको इतना सुंदर जीवन दिया, इतना सुंदर अवसर दिया, आँख दिए, नाक दिया, कान दिया, माता पिता दिए, इतना सुंदर संसार दिया, इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें दी आपके खाने के लिए। उस प्रभु के प्रति आपके हृदय में प्रेम होना चाहिए और सच्चे अर्थों में धन का प्रयोग आप करना सीखिए। आप ये वीडियो बनाने का उद्देश्य इसीलिए था कि आप लोग एक सार्थक पथ पे चल सकें। जो भी भ्रष्ट पथ पे चल रहे हैं वो जीवन को छोड़ करके, यदि उनके जीवन में कोई समस्या है तो मुझसे संपर्क कर सकते हैं, मैं ज़रूर उनकी सहायता करूँगा। लेकिन जीवन में मुझे उन्हें आश्वासन दिलाना पड़ेगा, वो मुझे आश्वासन देंगे कि मैं जीवन में श्रेष्ठता को प्राप्त होऊंगा, अच्छे कार्यों को करूँगा, तब मैं अवश्य सहायता करूँगा। इतना ही कह करके मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय श्री कृष्ण।